लूज, ढीला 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 छोड़ना, रिलैक्स, आउट, ढीला रखना, रिलैक्स, ठीक है। मेरा नाम रेनू है, मैं हिसार कैंट से हूँ और मुझे 6 साल पुराना दर्द है और मुझे पीछे बैक में बहुत ज़्यादा पेन रहता था। मैं 10 से 15 मिनट तक खड़ी रहना तो दूर, मतलब बैठ भी नहीं सकती थी और मैंने काफ़ी डॉक्टरों से ट्रीटमेंट लिया है। मतलब मैंने 10 से 15 डॉक्टर चेंज कर लिए हैं, मुझे कोई आराम नहीं मिला। न्यूरोसर्जन, फिजिशियन, बोन वाले, हड्डियों वाले डॉक्टरों से भी हर किसी से ट्रीटमेंट लिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। फिर एक दिन मेरी सिस्टर ने मेरे पास गूगल पे और यूट्यूब पे सर का नंबर सेंड किया, तो वहाँ से फिर मैंने सर से कांटेक्ट किया और फिर मैंने यहाँ पे सर से मिली और यहाँ ट्रीटमेंट लिया। उसके बाद मुझे काफ़ी आराम मिला है और मुझे इतना पेन रहता था कि मैं दिन में 3 से 4 पेन किलर टैबलेट लेती थी दर्द के लिए, तो मुझे तब भी आराम नहीं होता था। और अभी मैं 1 मंथ से कोई टैबलेट नहीं ले रही हूँ दर्द के लिए और अभी तक मैंने कोई मेडिसिन नहीं ली है। जैसे मैं डॉक्टर के पास जाती थी तो मुझे दिन में 3 बार दर्द की टैबलेट लेनी पड़ती थी, लेकिन सर ने मुझे कोई दर्द की टैबलेट नहीं दी है और इससे मुझे बहुत ज़्यादा ही फ़र्क पड़ा है। अब तो 10 से 15 मिनट क्या, मैं 8 से 7 घंटे मैं रूटीनली बैठ भी लेती। काफ़ी डॉक्टर जैसे न्यूरोसर्जन, न्यूरोफिजिशियन, हर किसी को डॉक्टर को दिखाया, बट किसी ने प्रॉब्लम इतनी अच्छी डीपली से कैच नहीं करी, क्योंकि बस मेडिसिन दे देते थे और रेस्ट, और मतलब ऐसे बोल देते कि गर्म पानी से सेकना है। लेकिन यहाँ मैंने सर को दिखाया तो सर ने मेरी प्रॉब्लम को कैच किया और यहाँ उन्होंने अच्छे से डीपली उनको कैच करके हो फिर ही ट्रीटमेंट स्टार्ट किया। उसके बाद इन्होंने कोई मेरी टेस्ट नहीं करवाए हैं, कोई मुझे पेन किलर टैबलेट नहीं दी हैं और अच्छे से प्रॉब्लम को कैच करके फिर ही इन्होंने ट्रीटमेंट स्टार्ट करके ये कहते हैं कि 100 में से 90-80, मुझे तो पूरा 100 का 100 आराम हुआ है। मेरी बोन में मुझे काफ़ी सेट हो गई है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है अभी। तो मैं आप सभी से यही कहना चाहूँगी, जिस किसी को भी पेन है वो इधर उधर मेरी तरह 6 साल बर्बाद ना करें, ना टाइम वेस्ट करें। वो जहाँ उनको अच्छा लगे, इधर वो ना कि अपने अच्छे के चक्कर में अपने ट्रीटमेंट का अपना वो ना करें, वो जहाँ सर से कांटेक्ट करें और यहीं पे अपना इलाज शुरू करवाएं।